で、ヒルガナムがLook here. Hi, how are you? Aur tu light band ho gayi. Sir ki battery khatam ho gayi. There's nothing much there. अभी हम लोगों ने पहली बार देखा है, इनफैक्ट हमारा भी पहली बार स्क्रीन है, तो आई रियली लाइक इट एक्चुअली. मैं तो अपने पहली बार अपने आप को बड़े पर्दे पर देख रहा हूँ, तो वो अच्छी फीलिंग है. एनी इट्स क्वाइट इंट्रीगिंग. इट्स अ 18 मिनट फिल्म एंड पीपल विल एक्चुअली लाइक इट. आई होप दैट पीपल लाइक इट. इट्स अ मर्डर स्टोरी टाइम ड्रामा फिल्म, सो आई होप पीपल विल लाइक इट. Yeah, same thing. Like, I've just seen this film, so I think I'm still processing it. But mainly yehi ki, I think a crime mystery, a murder drama, usually people don't make. And it would be a little different concept. And I love that it's a choti si, it's a short film. So, it, you know, ek chote capsule mein bada dhamaka kind of thing. So, yeah. The director of the film is Made Destiny, jo ki kaafi million views, 4 million views, aur kaafi zyada likes. Like, aur festivals mein bhi unko awarded kya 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 kya. So director, our director Vikram sir is all rounder. He's a writer, director, producer, he's everything. And while shooting also, उन्होंने सब कुछ अपने under control में रखा होता है, जो भी जो कि अच्छी बात है. And I'm hoping जैसे Destiny को इतने views मिले, उससे कई ज़्यादा views हमें मिले and we get more awards. I want to say about Vikram sir that he's, I think, super organized. I think the number of rehearsals that we did before going on the floor, you know, and he was very particular, even about, even to the minutest detail. I think even about the fact that, you know, the lines should be done pit-pat or the choreography. I think we were very ready even before we went on the floor. Before we went on the floor, we were actually ready with all the scenes, with all the lines. Yeah. We hum shoot pe gaye, side line bol, fat fat the scene ke khatam gaye. Yeah, so. Just like that. So, as you both, Niharika being the bam, you know, being the negative role, yeah. Niharika did a good job and she's actually looking the part. उसने अच्छे से नेगेटिव अपना रोल निभाया एंड शी वो लग रही है वो लोगों को मारने वाली. नो डेफिनेटली आई रियली लाइक हर वर्क बिकॉज शी हैड दैट. शुड आई कंटिन्यू? या. So I love the fact that you're calling her a vamp. I wouldn't call her a vamp. I think she was a flawed character and I like the way she's played it because I think she's convincing in the fact that she manages to influence him to do something very bad, I would say. So yeah. You know, short films are becoming a big medium and you know, big star being part of short films. But controversy is something when it takes controversy, wo zyada hype milti. So what do you think? Ek short film jo ek ordinary concept ke sath pesh kiya jata hai, does it get that kind of hype? हाइप आई थिंक हाइप मिलने से एक एडवांटेज होता है, लेकिन अगर तुम्हारा कंटेंट अच्छा हो तो कोई भी शॉर्ट फिल्म कोई भी वेब शो चल पड़ता है. लेकिन हमारी शॉर्ट फिल्म में कंटेंट अच्छा है. देर इज़ अ मिस्ट्री बिहाइंड इट विच यू गेट टू नो इन द एंड ऑफ द एंड पार्ट ऑफ द फिल्म. सो या वी आर जस्ट
looking forward, like people would love us for the content and the characters of the film. So we're just hoping for it. Story continue bande rakhi audience ko ye laga tha ki ab kab kya hoga ab kya hoga ab kya hoga. So jab project aapke paas aaya kya mind mein tha ise karna hai kya baat khas thi short film ki yahi khas baat hoti ki wo bande rakhti ho editing ke time pe humko dhyan rakhna hota ki wo crisp rahe kyunki fatfat logo ka short film mein 15 minute ke andar wo sab kuch cover karna hai itne sare scenes hote hain usko crisp banane ke liye and yeah wahi ek murder mystery ke andar yahi hota hai ki wo audience ko bande rakhe aur agar wo achieve kar liye to I think Yeah, I think the script itself, and also I think Vikram sir, I mean the director, he was very clear about what he wanted to make, and I like that. You know, it's because it's a short film, and I think nowadays because the attention span of the audience is so little, that I like the fact that this film really from the first scene itself grabs you, creates a kind of mystery, and it holds you towards till the end. So I think yeah, that was the USP for the film for me. Yeah. Second part banega. Second. Vikram sir, I think मैं तो मर गया अभी क्या है कोई Yeah, thank you for revealing the end. Thank you for revealing me. I like how he's like मैं तो खत्म हो गया लेकिन मेरा तो नहीं हुआ. Vikram sir बताएंगे कैसे बनेगा second part नहीं. Thank you for everything. Thank you. काफी अच्छी लगी ये हमें एक खास बात अच्छी लगी स्टोरी आप लोग क्या कहते हैं मुझे तो पसंद ही आई इट्स अ थ्रिलर काइंड ऑफ अ फिल्म एंड विक्रम हैज एग्जीक्यूटेड इट वेरी वेल तो अच्छा लगा मुझे सारे कैरेक्टर्स का अलग अलग रोल अच्छे से दिख रहा है तो दैट्स नाइस हाँ द परफेक्ट मर्डर अच्छी बनी है और निहारिका ने भी काम बहुत अच्छा किया है और अर्बन क्राइम ड्रामा है तो मुंबई में सेट है उम्मीद है कि लोगों को ये फिल्म पसंद आएगी तो रियाज को जानना चाहूँगा आज के दौर में शॉर्ट फिल्म का कॉन्सेप्ट बहुत मेजर हो गया बड़ा हो गया और जो रोल आपने निभाया है बहुत फेक हो भी नहीं पाया तो क्या कहना चाहेंगे कितना ज़्यादा माइलेज मिलेगा आपको आपके कैरियर के हिसाब से हर फिल्म से थोड़ा बहुत तो माइलेज मिलता ही है आपके और लोग आपके आपका काम देखते हैं तो काम देखने के बाद उनको फिर अलग अलग रोल्स में आप दिखते हैं तो आई होप कि लोग ये फिल्म देखें और मैं खास करके अलग अलग रोल्स आजमाना चाहूँगी तो इसमें मैंने काफ़ी ग्लैमरस गर्लफ्रेंड का रोल किया है जो जिसके लिए वो मर्डर करना चाहता है तो अब आई थिंक आई वुड आल्सो लाइक टू ट्राई समथिंग जो डी ग्लैमरस हो जो रूरल हो तो मैं तो हर तरीके का रोल करना चाहूँगी आगे भी और शॉर्ट फिल्म में ये करने का मौका मिलता है दैट इज़ वाई शॉर्ट फिल्म का दौर अच्छा है बट आज के भी बहुत ऑफ जो शॉर्ट फिल्म भी होती हैं बड़े स्टार्स आ रहे हैं शॉर्ट फिल्म में लेकिन क्या कहना चाहेंगे जब तक इन्होंने कॉन्ट्रोवर्सी फैक्टर इज नॉट एडेड टू द फिल्म एज सच इट डिडंट गेट मच हाइप व्हाट यू टू से लाइक काफ़ी सारी फिल्में राधिका पे की फिल्म आई थी जिसने काफ़ी नाम किया था लेकिन द कॉन्ट्रोवर्सी थिंग वॉज एडेड टू द कॉन्टेंट एज I'm sure that controversy helps some people. लेकिन जैसे मेरी पिछली फिल्म थी डेस्टिनी एक रोम कॉम ड्रामा थी और उस फिल्म में तो मुझे करीब 4 मिलियन व्यूज़ मिले हमें यूट्यूब पर बिना किसी तरह की कॉन्ट्रोवर्सी के ज़रूरी नहीं है कि कॉन्ट्रोवर्सी हो हमेशा आपका भी रोल है छोटा सा लेकिन काफ़ी जी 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 मैंने डॉक्टर का रोल प्ले किया है एंड फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच विक्रम सर उन्होंने मुझे एक अपॉर्चुनिटी दी वैसे मैंने इससे पहले भी कई अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ लिए हैं काफ़ी प्रोजेक्ट्स किए लव स्टोरीज़ की थी मैंने करण जौहर सर के साथ और खैर इस फिल्म की बात अलग है क्योंकि एक तो फर्स्टली मुझे इस फिल्म का प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा लगा द वे ही शॉट इट आई मीन इट्स जस्ट माइंड ब्लोइंग और ये कॉन्सेप्ट वैसे मर्डर के ऊपर कई प्रोजेक्ट्स बने हैं बट क्या होता है कि आपका एक प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करता है परफॉर्मेंस बहुत मैटर करता है और हालांकि छोटा रोल था बट इट वॉज अ ओपनिंग सीन सो आई एम ग्लैड आई मीन इट वॉज अ ओपनिंग सीन ऑफ द फिल्म और कोई भी एक अपॉर्चुनिटी कोई भी एक फिल्म होती है उसमें आप कोई भी एक रोल प्ले करते हैं वो आप जितना हो सके बखूबी निभाएं आई थिंक वही एक एक्टर प्रेफर करता है आई मीन द फिल्म इज मेड इट वेरी वेल आई मीन ही इज मेड इट सुपर आई मीन इनको पता है मेरे माइंड में क्या आया था लेकिन अच्छा है वन शुड प्ले ऑल शेड्स नेगेटिव कैरेक्टर्स भी खेलने में बहुत मज़ा आता है और या इट वाज वेरी फन अच्छा लगा मुझे इस पर काफ़ी टीवी सेलिब्रिटी वेब सीरीज में आ रहे कर रहे तो आप भी करना चाहिए
वेब सीरीज़ मैं करना चाहूँगी, यस. जैसे मैंने कहा, मैं अब एक सर्व sort of रूरल गैंग्स ऑफ वासीपुर या मिर्ज़ापुर रंगबाज ऐसा टाइप एक कुछ रोल करना चाहूँगी. बहुत अच्छा लगेगा. राइट नाउ आर यू लुकिंग फॉर एनी स्क्रिप्ट टू वर्क इन हिंदी फिल्म्स और साउथ फिल्म्स? कुछ स्क्रिप्ट हैं? मैं एक पिक्चर कर रही हूँ जी टीवी के साथ, तो अभी मैं उसी पे काम कर रही हूँ. इसका सेकंड पार्ट आने के चांसेस है, क्योंकि स्टोरी कहीं ना कहीं थोड़ी सी बची हुई है, आयशा. एंड में सस्पेंस बना हुआ है आपकी. तो सस्पेंस बना हुआ है, तो फिर सेकंड पार्ट आएगा या नहीं, इसे भी सस्पेंस ही रहने दीजिए, आगे देखेंगे. थैंक यू. थैंक यू. ए प्रभात यार, सबसे पहले बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन आपकी जो शॉर्ट फिल्म आ रही है. किस तरीके का एक्सपीरियंस रहा? फिर से योर क्लास. सबसे पहले तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन आपकी शॉर्ट फिल्म के लिए. किस तरीके का एक्सपीरियंस रहा और क्या कुछ शेयर करना चाहेंगे? अच्छा लगा मुझे विक्रम सर के साथ काम करके, और रोहन के साथ भी और संवेदना के साथ भी. तो इट वॉज़ अ गुड एक्सपीरियंस. मैंने नेगेटिव शेड प्ले किया है, तो पहली बार शायद मैंने नेगेटिव कैरेक्टर आजमाया है, तो इट वॉज़ फन, वेरी नाइस. वही टोटल धमाल की बात की जाए तो आपने ट्रेलर देखा ही होगा, तो जी कैसा लगा, क्या एक्सपीरियंस, क्या कुछ शेयर करना चाहेंगे? अच्छा है, कॉमेडी फिल्म है, तो उसमें खूब सारे आपको गैग्स, मीम्स, मतलब अच्छा है, इट्स फन. इट्स लाइक माधुरी दीक्षित, अनिल कपूर, अजय देवगन ने मतलब सब पैसों के पीछे भाग रहे हैं, आपको वो सब दिख रहा है. और खूब सारे जानवर हैं, टाइगर्स हैं, राइनोसरस है. एंड में जब वो राइनोसरस का जो बीक है उस पर जब जावेद जाफरी कहता है कि यू नो खुशी शाह फटी शाह खुशी जा फटी जा, मुझे बहुत फनी लगा. आई लाइक इट, इट्स नाइस. वेल, हैप्पी रिपब्लिक डे आप सब लोगों को. मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि दिल्ली में आज एक फुल गर्ल का कंटिंजेंट वॉक किया है, तो फुल गर्ल्स मार्च हैज़ हैपन इन दिल्ली. तो अच्छा है, मतलब सब लोगों को इक्वली और फेयरली ट्रीट किया जा रहा है, तो आई एम वेरी हैप्पी. आपके नेक्स्ट प्रोजेक्ट के बारे में जानना चाहेंगे, अभी मैं एक जी टी वी का प्रोजेक्ट मैं कर रही हूँ, तो आई कांट स्पीक टू मच, बट या अगर आपके हुआ 100 विल प्ले विद एक्शन, इफ यू वांट सम न्यू लॉ टू लाइक गेट इनटू प्रैक्टिस, सो व्हाट इट वुड बी? माय गॉश, दिस इज अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन. एक तो इतना भारी भक्कम मैं कर नहीं पाऊँगी जवाब, लेकिन आई गेस हम लोगों को लोकल प्रोडक्ट्स, जो हमारे हिंदुस्तानी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे जो होम ग्रोन प्रोडक्ट्स हैं, आई थिंक उनको हमेशा ज़्यादा प्रेफरेंस देना चाहिए बाहर के प्रोडक्ट्स से. आई थिंक दैट्स माई फ्रीडम की बात की जाती है. हाँ जी, कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे आप फ्रीडम पाना चाहेंगे, और कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे आपने फ्रीडम पा लिया? मैं फ्रीडम पाना चाहूँगी डर से, और मैं फ्रीडम पाना चाहूँगी हर उस चीज़ से जो मुझे मतलब सोच मेरी बांध के रखे. और दूसरा वाला क्या था कि किससे फ्रीडम पाना चाहिए, वो तो मैंने कह दिया. और किससे पा लिया आपने? और पा लिया, हाँ, जब एक फिल्म रिलीज़ होती है या फिर जब आपने फिल्म कर ली होती है, तो उसके बाद फिर उसके बारे में नहीं सोचना चाहिए. तो उससे आपको फ्री माइंडेड हो जाना चाहिए, ताकि आप अटैच ना रहें ज़्यादा, क्योंकि फिल्मी दुनिया है और मीडिया में कुछ भी हो सकता है. तो आई थिंक दैट्स वन थिंग. मैं उन चीज़ों से ज़्यादा अटैच नहीं रहना चाहती जिनके वजह से मेरा मूड बिगड़ सके, तो मैं उन चीज़ों से फ्रीडम पाना चाहूँगी. कि आप द परफेक्ट मर्डर देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग शॉर्ट फिल्म है, और हाँ, एंड मेरा काम देखते रहिए. थैंक यू.
काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था इनफैक्ट इट्स गुड टू सी दैट हम एक्टर्स को अलग अलग प्लेटफॉर्म पे परफॉर्म करने मिल रहा है एंड वी आर एक्सप्लोरिंग डिफरेंट काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म्स. इट्स नॉट जस्ट दैट कई बार ऐसे कहा जाता है कि टीवी एक्टर्स सिर्फ टीवी करते हैं लेकिन वेब फिल्म्स एवरीथिंग इज़ ओपनिंग अप. सारे एक्टर्स के लिए डिफरेंट प्लेटफॉर्म भी मिल रहे हैं और अलग अलग तरह की स्टोरी कहानी जो शुरू से लेके ख़त्म तक एंड तक पता होता है कि ये अब कहानी ख़त्म हो गई है तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होता है एज एन एक्टर परफॉर्म करने में. एंड आई फील द परफेक्ट मर्डर वॉज वेरी इंटरेस्टिंग एंड इट केप्ट यू ग्लू टिल द एंड और आखिरी तक पता नहीं चलता है कि ये कि जो प्लान किया था वो किसी और पे उल्टा पड़ गया. तो सस्पेंस और अनप्रेडिक्टेबिलिटी हमेशा वर्क करती है एक स्टोरी में एंड परफेक्ट मर्डर में वही एक प्लॉट है. तो आई फील इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टू एज अ वॉच एज अ व्यूअर ऑल्सो एंड द कास्ट इज परफॉर्म वेरी वेल एंड स्क्रिप्टेड वेल एंड एग्जीक्यूटेड सुपर. थैंक यू सर. सर एक मिनट. मैम प्लीज तो पूरा इंटरव्यू ले लो ना आगे आके थोड़ा. हाँ साउंड भी आए. काफ़ी रियलिस्टिक लगा एंड पॉसिबल लगा. ऐसा नहीं लगा कि अरे ऐसे थोड़ी होता है लाइफ में. एंड देर वॉज अ वेरी नेचुरलनेस अबाउट द होल फिल्म. एक्टर्स ने बहुत अच्छा काम किया है. मस्ट से दैट विकी एज अ डायरेक्टर हैज़ रियली इवॉल्व. मैंने उनकी पिछली फिल्म पहली फिल्म भी देखी थी एंड इट वॉज अ वेरी गुड फिल्म फॉर अ फर्स्ट फिल्म. बट दिस टाइम आई फाइंड देर इज़ अ लॉट ऑफ इम्प्रूवमेंट इन एवरी एरिया. आई एम नॉट सेइंग द लास्ट फिल्म वॉज नॉट गुड बट दिस वॉज रियली रियली वेरी वेरी मैच्योर एंड बहुत मज़ा आया देख के. एंड एक्चुअली मुझे लगता है कि इसको फीचर फिल्म भी बनाया जा सकता था. इट वॉज रियली द कॉन्सेप्ट वॉज वेरी नाइस एंड जो पोइटिक जस्टिस वाली बात होती है वो इसमें दिखाई गई. सो इट्स वंडरफुल एंड आई होप द फिल्म डज वेरी वेल. काफ़ी इंटरेस्टिंग था और काफ़ी क्रिस्प था और पूरे टाइम यू नो हमें बंधा हुआ फील हो रहा था. इट्स नॉट दैट वी वर गेटिंग डिस्ट्रैक्टेड बाई एनीथिंग एल्स. इट इज़ रियली नाइस एंड कर्मा डू बाइट यू बैक. तो ये था बिकॉज ही वॉज प्लानिंग मर्डर फॉर दिस चिक अपनी वाइफ के लिए बट एंड में उसकी वाइफ ने उसे ही वो पिल पॉप करवा दी एंड ही डाइड. सो इट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग. जो वो एक्टर्स थे बहुत अच्छे थे. काफ़ी अच्छा था और उन्होंने जो पोर्ट्रे किया वॉज रियली नाइस एंड आई एंजॉयड इट अ लॉट. वॉज नाइस एंड क्रिस्प एंड वेरी गुड. यस ऑफ कोर्स. राइट नाउ आई एम बिजी विद दिस शो गोइंग ऑन बट देन ऑफ कोर्स आई वुड लव टू बी पार्ट ऑफ समथिंग लाइक दिस. अ मर्डर मिस्ट्री और समथिंग यू नो which is edgy. I would love to do but kab hoga I don't know but whenever I would love to. Very interesting because I didn't expect that sort of an end. And Rohan ko kabhi Rohan's a very dear friend aur usko aise dekha nahi hai itna zyada conniving or manipulating. So it was very interesting and I love thrillers. So yeah. So you have been part of any short film or are you willing to be part of any? I would love to be part of any interesting content whether it's a short film, web series, you know. I mean I'm an artist but no I haven't done any I've not done any short film and I would love to be. So yeah. And it's a platform to showcase your talent. स्पेशली वन यू आर लाइक बिजी एंड आपके पास एक दो दिन होते हैं सो उसकी शूट जल्दी हो जाती है. एंड अ लॉट ऑफ टाइम लॉट ऑफ एक्सपेरिमेंटल सब्जेक्ट्स कैन बी मेड ऑन शॉर्ट फिल्म्स यू नो एंड योर क्रिएटिविटी कैन बी एक्सप्लोर्ड. सो या ऑल द डायरेक्टर्स आउट देयर वांटिंग टू मेक शॉर्ट फिल्म्स वेल फर्स्ट मार्च को मेरी फिल्म रिलीज़ हो रही है सेटर्स. अश्विनी चौधरी ने डायरेक्ट की है. ही इज़ अ ब्रिलियंट फिल्म मेकर. आई एम सो ऑनर्ड टू वर्क विद हिम. ही इज़ वन अ नेशनल अवार्ड फॉर धूप इन लाडू.
इट्स फिल्म बेस्ड ऑन एग्जाम पेपर स्कैम, बनारस में सेट है. मैं पुलिस वाली का किरदार, आई एम प्लेइंग अ क्राइम ब्रांच कॉप, अ साइबर क्राइम. उसमें आफ्ताब है, श्रेयस तलपड़े हैं, एंड इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग स्क्रिप्ट एंड इट्स रिलीजिंग ऑन 1st March. सो वॉच इट. हाँ, एक्चुअली या मैंने भी ट्रेलर देखा एंड इट सीम्स लाइक इट्स द सब्जेक्ट सिमिलर है बिकॉज एग्जाम पेपर चीटिंग के ऊपर है, बट आई थिंक वो टेक इज डिफरेंट बिकॉज आई हैव नॉट सीन चीट इंडिया. आई थिंक इट्स रिलीज, राइट? हाँ, इट्स रिलीज. आई मे बी आई शुड गो टुडे बिकॉज इट्स अ वीकेंड, बट इट्स वेरी डिफरेंट बिकॉज आई कांट से इट बिकॉज मैंने देखी नहीं है फिल्म, बट जहाँ तक कि मैंने सुना है जिन लोगों ने देखी है दैट इट्स डिफरेंट. प्लस आर फिल्म डजंट हैव सॉन्ग्स, सो इट्स अ वेरी सीरियस फिल्म, वेरी वेरी सीरियस. आई थिंक मेरी पहली सीरियस फिल्म है बिकॉज आई हैव ऑलवेज बीन पार्ट ऑफ कॉमेडीज, सो फॉर मी इट्स वेरी डिफरेंट. थैंक कॉन्सेप्ट इज नाइस. अगर आप देखें पिक्चर तो आपको रियलाइज होगा कि एक मर्डर करना और उसे बच के निकलना कितना मुश्किल है, और कर्मा जो है वो पलट के आपको काटेगा ज़रूर अगर आपने गलत इंटेंशन से और गलत एक्शन से कुछ करने की कोशिश की है. आप फोन उठा लीजिए अपना, ऐसा नहीं करते. So you haven't part of any short film in the past, or are you willing? No, I haven't done any short film. So how do you think it's beneficial for the directors and actors to show? See, it's a great showreel. A short film is अगर कोई एक्टर उसमें काम करता है या डायरेक्टर करता है या एडिटर या बैकग्राउंड या जो भी करता है, वो 15 मिनट में या 10 मिनट में या 20 मिनट में आपको बता सकता है कि उसकी स्टोरी टेलिंग कैपेसिटी क्या है. वो 15 मिनट में आपको स्टोरी कैरेक्टर्स से इंट्रीग कर सकता है, इंटरेस्ट कर सकता है या नहीं. तो वो एक घंटे की, डेढ़ घंटे की और तीन घंटे की पिक्चर कैसे बनाएगा, आपको एक अंदाज़ा आ जाता है. इट्स लाइक अ ग्रेट शोरील और एन ऑडिशन फॉर एवरीबडी इन्वॉल्व. थैंक यू, थैंक यू. Thank you.